नमस्कार। जीवन दिमान मेरी पहाड़ी कविता नशेरा खेल। अजकल युवा पीढ़ी नशे साइडा बड़े हुए नठी करी, पढ़ाई के साइडा खेल साइडा बड़ा घट ध्यान है। तो तिस पर मैं एक छोटी जी कविता लिख रही, नशेरा खेल। नशेरा खेल एड़ा चलिया नशेरा रवाज, अजकल वाले छोरू करी दिते बर्बाद। खेल एक ते एक प्यारा, पर नशेरा खेल न्यारा। तंबाकू गुटका बीड़ी करे बर्बाद, ना करा इन्हारा सेवन तै रहना खुशहाल। पानी सा पैसा बहना हुई जाना कंगाल, जे पीनी दारू तब मिलना नालियां ची, कुछ नहीं पूछना फिर तुम्हारा हाल चाल। मित्र गरावने बथेरे, बिकी जाने खेतर तेरे। तैली जे हालत बिगड़ी जानी, ता दोस्ती कम्मा नहीं आनी। बच्चा परिवार का रखा ख्याल, नशे करी ने बिगड़ी जाना हाल। छड़ी दो नशे का व्यापार, तही होना बेड़ा पार। एड़ा चल रहा नशे का रवाज, अजकल छोरू ने कर दिते बर्बाद। धन्यवाद।